أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون صدق الله العظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف، کبریائی اور بڑائی اسی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے، جو ساری کائنات کا خالق مالک میرا اور آپ کا مربی ہے. اسی اللہ کے لیے ساری تعریفیں ہیں، جو رحمان ہے، رحیم ہے اور فیصلے کے دن کا مالک ہے. بعد اس کے آپ کے اور میرے آقا دو جہاں کے سردار سردار الانبیاء پر کروڑ ہا کروڑ انگنت بے شمار درود و سلام ہو، صلی اللہ علی محمد وسلم. قابل احترام بزرگوں، عزیز نوجوان ساتھیوں، قرآن مجید کی چند آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے، اور یہ آیتیں ہماری سلسلہ وار درس کی اگلی کڑیاں ہیں. جن آیتوں کی میں نے تلاوت کی ہے، یہ آیتیں سورۃ بقرہ 100 نمبر 2، پارہ نمبر 1، رکوع نمبر 9 کی بالکل ابتدائی آیتیں ہیں. الحمدللہ بفضل تعالی ہم نے سورۃ بقرہ کے پورے مکمل 8 رکوعوں کا ترجمہ، تشریح اور تفسیر ہم سن چکے ہیں. آج میں نے آپ کے آگے اس کی آیتیں آیت نمبر 72 سے لے کر آیت نمبر 73، یعنی 2 آیتوں کی میں نے تلاوت آپ کے آگے کی ہے. یہ جو رکو نمبر 9 ہے، اس کی ابتدائی دونوں آیتیں رکو نمبر 8 سے براہ راست تعلق رکھتی ہیں، حالانکہ انداز بیان میں یہ ظاہر نہیں ہوتا کہ رکو نمبر 9 کا تعلق 8 سے ہے، مگر رکو نمبر 8 کو 9 کے ساتھ جب ملا کر سمجھتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ رکو نمبر 9 کی ابتدائی 2 آیتیں بالخصوص رکو نمبر 8 سے براہ راست تعلق رکھنے والی ہے. بس فرق اتنا ہے کہ بنو اسرائیل کے درمیان ایک معاملہ درپیش آیا قتل کا، اس کا تذکرہ بالکل رکو نمبر 8 میں ذرا بھی نہیں ہے. اس کے پس منظر کو بیان کرتے ہوئے ہم نے آپ کے آگے اس قتل کا ذکر کیا، ورنہ حقیقت رکو نمبر 8 میں قتل کا کوئی ذکر نہیں ہے. براہ راست ڈائریکٹلی گائے کے ذبح کرنے کا پورا واقعہ اللہ تبارک تعالیٰ نے رکو نمبر 8 میں بیان کیا. رکو نمبر 9 میں کیا ہے، آئیے دیکھتے چلیں. اللہ تبارک تعالیٰ کہتا ہے سورۃ بقرہ 100 نمبر 2، آیت نمبر 72، 72، وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا، اور اے اولاد یعقوب یاد کرو اس وقت کو بھی جبکہ جبکہ تم نے قتل کیا نفسن ایک شخص کا. اے بنو اسرائیل یاد کرو اس وقت کو بھی اور اس وقت کے احسان کو بھی جو ہم نے تم پر کیا کہ تم نے ایک مرتبہ ایک شخص کا قتل کیا.
ये शख्स कौन है, अब बनो इसराइल ने कब उस शख्स को कत्ल किया, ये वही शख्स है, ये वही चचा और भतीजे का वाक्य है जिसकी तरफ इस रुकू नंबर 9 में इशारा हो रहा है, जिसका पसे मंजर हमने रुकू नंबर 8 में सुना। आयत का टुकड़ा भी बड़ा काबिल गौर है, इसमें अल्लाह ताला कहता है वो इज कतल तुम, ऐ बनो इसराइल याद करो उस वक्त को जबकि तुमने कत्ल किया, और जमा का सहगा अल्लाह ने इस्तेमाल किया। हालांकि आपको और हमें मालूम है तो उसमें एक शख्स था जिसने अपने चाचा का कत्ल किया, मगर इशारा अल्लाह तबारक पूरी बनी इसराइल की तरफ करते हुए कह रहा याद करो उस वक्त को जबकि तुमने एक शख्स का कत्ल किया। क्यों ऐसा अंदाज, क्यों वाहिद के बजाय जमा का लफ्ज इस्तेमाल करके अल्लाह ताला ये कहता है कि बनो इसराइल तुमने मतलब तुम सबने मिलकर एक शख्स का कत्ल किया था। ये एक एहसान है अल्लाह का, इस जमा का सहगा इस्तेमाल करने का भी एक एहसान ये है कि याद करो उस वक्त को कि कातिल तो यकीनन एक था, अगर उस एक कातिल का पता न लगने पर यकीनन सब के सब कातिल होने वाले थे। सही सी बात है, क्योंकि मामला जंग जिदाल तक पहुंच गया और सब एक दूसरे से लड़ने वाले थे और एक दूसरे का कत्ल करने वाले थे इस बिना पर कि शायद तू कातिल है, शायद तू कातिल है, एक दूसरे पर इल्जाम डालकर एक दूसरे का कत्ल करने वाले थे। वही कतल तुम नफ्सन, तुमने एक शख्स का कत्ल करके पूरी बनो इसराइल को कत्ल के दहाने लाकर खड़ा कर दिया, गोया के तुम सबने मिलकर ही कत्ल किया। अगर वो सुराग न मिलता, अगर वो गुच्छी न सुलझती तो गोया के तुम सब के सब कातिल थे, हर एक की निगाह में हर एक एक दूसरे को कातिल समझता था। देखिए कितना प्यारा अंदाज है लफ्ज जमा का, हालांकि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह तो आलिमुल गैब है, सबसे बेहतर जानने वाले के एक ही शख्स ने कत्ल किया है, फिर भी अल्लाह ने लफ्ज वाहिद को इस्तेमाल नहीं किया, जमा को इस्तेमाल किया और ये एहसास दिलाया कि ये अल्लाह है जिसने सुराख को तलाश करके तुम्हारे आगे रखा, तुम्हारी छुपी हुई चीजों को तुम्हारे आगे जाहिर किया, वरना तो तुम सब के सब एक दूसरे को कातिल समझते थे। वही फतल तुम नफ्सन, याद करो बन इसराइल उस वक्त को जबकि तुमने यानी कि तुम सबने मिलकर एक शख्स का कत्ल किया, तुम फीहा, अब कत्ल भी हो गया, अब आपस में इख्तलाफ भी करने लगे, तुम फीहा इस मामले में तुमने इख्तलाफ भी किया, इस मामले में तुमने इख्तलाफ भी किया। अल्लाह ताला इस बात की तरफ भी इशारा कर रहा है कि वो कौम जो और कीजिए वो काम जो दीनी और शरई मसाइल में इख्तलाफ करती हो यकीनन वो दूसरे मामलात में जरूर इख्तलाफ करेगी, कभी उसका मामला सुकून से नहीं चल सकता। इसलिए अल्लाह ने कत्ल के सुलझने के मामले को बाद में बयान कर रहा है और उलझे हुए मामले को गाय के जुबा करने के वाक्य को पहले बयान कर रहा है और कह रहा है कि देखो कैसी कौम है बनो इसराइल, कैसी कौम है, दीनी और शरई मसला इन्हें बयान किया जाए तो पहले से इख्तलाफ कर रही है, अब कत्ल का मामला आएगा तो इख्तलाफ क्यों ना करेगी। फद्दा तुम सीहा, तुमने इस मामले में इख्तलाफ किया, वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून, और अल्लाह खोलने वाला था, मुखरिजुन خرج يخرج اخراجا يعني نکالنا خارج ہونا کہتا نکلنا والله مخرج اللہ تعالی نکالنے والا تھا اللہ تعالی ظاہر کرنے والا تھا ما کنتم تکتمون جس کو تم پوشیدہ رکھنا چاہتے تھے جس کو تم چھپانا چاہتے تھے اللہ تعالی اس کو کھول بالکل تمہارے آگے کھول دینا چاہتا تھا والله مخرج ما کنتم تکتمون اشارہ پھر سے اللہ تعالی ساری بنی اسرائیل کی طرف کر رہا ہے कह रहा है कि ये जो कत्ल का मामला था तुम सब के सब इसको छुपाना चाहते थे मगर अल्लाह इसको जाहिर करना चाहता, अल्लाह ने कैसे जाहिर किया, फकुल नज़रिबूहु बिबअज़िहा, वक्त नबी को हुक्म दिया गया वही नाज़िल भी है बनी इसराइल ए मूसा अलैहिस्सलाम तस्लीम, हमने जिस गाय का हुक्म जिस गाय के तरह से हुक्म दिया था कि इसको जुबा करो, जुबा तो कर दिया न चाहते हुए भी,
अमल पैरा होना नहीं चाहते थे, फिर भी गाय को जुबाह कर दिया। अब उस गाय का कोई भी एक टुकड़ा ले लो, गोश्त का टुकड़ा ले लो, दिया गया। इज़रिबूहा, उस एक टुकड़े को उठाकर उस मक्तूल को जो मर चुका है, मर गया है, लाश बाकी है, रखी हुई है, उस लाश को छू दो बस। और ज़रिबूहा के माने मारने के हैं, मारो या ले जाकर छुओ, क्या होगा? कज़ालिका युहिल्लाहुल मौता, अल्लाह ने कहा इस तरह हम मुर्दों को जिंदा करते हैं। क्या कहा अल्लाह ने? मतलब ये हुआ कि जैसे ही वो गाय का गोश्त का टुकड़ा उस मक्तूल को जिसका कत्ल किया गया था छुआ गया, फौरन जिंदा हो गया। और उसने बताया निशानदेही की कि फलाह काफी है जिसने मेरा कत्ल किया था, फौरन राज फाश हो गया। मालूम हुआ कि बनो इसराइल जो मूसा अलैहिस्सलाम को कहती थी अतत्तखिदुना हुजुआ, कि आप हमारे साथ मजाक कर रहे हैं, मामला कातिल का है, कत्ल का है, जंग व जिदाल का मामला आया हुआ है, और आप अचानक टाइम पास के लिए कह रहे हैं कि गाय जुबा करो, कि आप हमारे साथ मजाक करते हैं। नहीं, मालूम हुआ कि शरीय अहकाम के मामले मजाक नहीं था, ये अल्लाह की तरफ से राज का अफशा करना, छुपी हुई चीज को खोलने का मामला था। इतना ही कि इंसान की अकल बहुत छोटी है, दीन के सारे मामलों को समझ नहीं सकती, वक्त और हालात को नहीं समझ सकती। वो अल्लाह जो आलिमुल गैब है, सारी हिकमतों का बादशाह है, हाकिम है, वो जानता है कि कब किस वक्त किस बात को खोला जाए, कब किस वक्त किस बात को छुपाया जाए। अल्लाह की एक और सिफत भी है, वो है सत्ता। जहाँ अल्लाह पोशीदा चीजों को जाहिर करने वाला है, वही अल्लाह बहुत सारे इंसानों की अयूब को छुपाने वाला भी है, मामला को छुपाने वाला भी है। कसम खुदा की, अल्लाह कसम खाए कह रहा हूँ, अल्लाह की अगर ये सिफत न होती आज हम सब एक दूसरे के सामने शर्मिंदा होते। अल्लाह की ये सत्ता वाली सिफत है जिसकी वजह से आज हम सब एक दूसरे से बाखलाक होकर मिलते हैं, वरना हर एक के अंदरूनी गुनाह, छुपे हुए गलतियां इतनी है कि जिसको सिर्फ अल्लाह जानता है, इसने छुपाया है, क्योंकि ये सत्तार है, छुपाने वाला है। ये अल्लाह की बड़ी सिफ्त, बड़ी प्यारी सिफ्त है जो बंदों के ऊपर रहम करने वाली है, छुपाने वाली है। जिस तरह अल्लाह ताला गुनाहों को जाहिर करने वाला है, उसी तरह छुपाने वाला भी है। इसलिए कहते हैं ईमान, ईमान दो चीजों का नाम है, एक उम्मीद और दूसरा है खौफ। इन दोनों के दरमियान जिसका दिल हो उसका ईमान है, इन दोनों में से किसी एक पर किसी का दिल मुतमईन हो उसका ईमान ही नहीं है। ईमान नाम हो उम्मीद और खौफ के दरमियान, जहां अल्लाह की सत्तार वाली सिफत पर ईमान हो, वहीं पर वल्लाहु मुखरिजुम मा कुंतुम तक्तुमून, जिस चीज को तुम छुपाते हो अल्लाह उसको जाहिर करने का भी कुदरत रखता है, इस पर भी ईमान हो। और इंसान डरे चाहे अंधेरे में हो, चाहे उजाले में हो, चाहे सात पर्दों के दरमियान कोई नेकी करे, चाहे सात पर्दों के पीछे कोई गुनाह करे, अल्लाह इस बात पर कादिर है कि उस चीज को जाहिर कर दे। तो बंदे को चाहिए कि अल्लाह से जहां उम्मीद इस बात की रखे कि अल्लाह छुपाने वाला है, वह अल्लाह से इस बात पर डरे भी कि अल्लाह ताला चाहे जाहिर ना कर दे मेरे ऐबों को लोगों के पास, लोगों के सामने। वल्लाहु मुखरिजु मा कुंतुम तक्तुमून, अल्लाह ताला जाहिर करने वाला था उस चीज को जो तुम छुपाते थे। कैसे जाहिर हुआ? गाय के गोश्त के टुकड़े को मक्तूल पर छुआ गया, मक्तूल पर मारा गया, फौरन जिंदा हो गया, और उसने कातिल की निशानदेही की, कातिल की निशानदेही की और मर गया। अचानक ही बेटे जिंदा हो गया, मर गया, सिर्फ उसका मकसद कातिल की तरफ निशान नहीं करना था। बनो इसराइल के लिए सिर्फ वो एक मौजिजा था वक्त के नबी की तरफ से, क्योंकि उनके हुक्म पर सारा मामला हो रहा था, सिर्फ कातिल की निशानदेही के लिए था, और ता कयामत तक आने वाले इंसानों के लिए इसमें ये इबरत थी कि जो अल्लाह मरे हुए इंसान को दोबारा जिंदा कर सकता है, क्या वो तुम्हें मरने के बाद कयामत के दिन सारी इंसानियत को
दोबारा जिंदा नहीं कर सकता, कल हशर के मैदान में दोबारा जिंदा करके नहीं खड़ा कर सकता। ये इस बात की दलील है, इसलिए अल्लाह ताला कहता है कज़ालिक युहिल्लाहुल मौता, ऐ कयामत तक के आने वाले इंसानों तुम्हारे आगे बनी इसराइल के ये वाक्य मौजूद है, जिस तरह अल्लाह उस मक्तूल को दोबारा जिंदा कर सकता है इसी तरह अल्लाह ताला भी तुम्हें कल कयामत के दिन जिंदा करेगा। वह युरीकुम आयातिही, अल्लाह ताला कहता है इस तरह अल्लाह अपनी दलाइल अपनी आयतें अपनी निशानियां तुम्हें दिखाता है, लअल्लकुम तअक्लून, ताकि तुम अकल हासिल करो, ताकि तुम समझो, ताकि तुम नसीहत हासिल करो। अल्लाह ताला अपनी आयतें खोल खोल कर बयान करता है, दिखाता है, जाहिर करता रहता है वक्त और हालात के तहत उनके लिए जो अकल रखते हैं। अल्लाह कभी अपनी दलाइल बेवकूफों के लिए कभी जाहिर नहीं करता, क्योंकि बेवकूफ वो है जो वक्त और हालात को सब कुछ देखने के बावजूद भी अंदर बहराई होता है। अल्लाह तआला कुरान मजीद में अकलमंदों के लिए बिलखुसूस गौर फिक्र करने वालों के लिए अल्लाह ने बहुत सी आयतें रखी हैं। तो मालूम हुआ कि सारी दुनिया की कौमें बेवकूफ हो सकती है, एक कौम बेवकूफ नहीं होना चाहिए, वो है मुसलमान, क्योंकि ये किताब इसी कौम पर नाजिल हुई है, इन्हीं के रहबरी के लिए आई है और कहती है कि मैं तुम्हारी भी रहबरी करती हूँ और कयामत तक के आने वाले सारे इंसान बिला तफरीक किसी मजहब व मिल्लत के मैं हिदायत देने वाली हूँ, मैं राह बतलाने वाली हूँ। मुसलमान कौम कभी बेवकूफ नहीं हो सकती, ये अकलमंद है, ये भी तो अल्लाह ताला कहता है लअल्लकुम तअक्लून, अकलमंदों के लिए हम अपनी आयतें और निशानियां खोल खोल कर रखते हैं। देखिए वो मामला वो राज जो पूरा एक रुकू होने तक हमारे आगे छुपा हुआ था अब वो खुल गया। वक्त के नबी मूसा अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल को कत्ल के मामले पर गाय के जुबा करने का हुक्म क्यों दिया? इस वजह से कि अल्लाह ताला उस गाय के गोश्त के टुकड़े के जरिए से उस मक्तूल को जिंदा करने वाला था और वो मक्तूल उस कातिल की तरफ निशानदेही करने वाला था। जैसे ही उस मक्तूल ने उस कातिल की तरफ निशानदेही की उसको भी कत्ल ही कर दिया गया। इससे एक बात ये भी मालूम हुई कि अल्लाह ताला अल्लाह ताला असबाब का मालिक, अल्लाह ताला मुसब्बबुल असबाब है। गौर कीजिए, अल्लाह ताला मुसब्बबुल असबाब है यानी असबाब का पैदा करने वाला, और ये दुनिया आलम असबाब है यानी सबब की दुनिया है। अल्लाह ताला मुसब्बबुल असबाब है, असबाब का पैदा करने वाला है, तो असबाब के पैदा करने में अल्लाह ताला किसी चीज का मोहताज नहीं है। ये तो जाहिरी लोगों के बतलाने के लिए अल्लाह ने गाय के गोश्त के टुकड़े का इस्तेमाल किया, वरना अल्लाह ताला चाहता तो उसको वैसे भी इस इख्तलाफ से पहले भी इस इख्तलाफ के बाद भी उस मक्तूल को जिंदा कर सकता था। तो अल्लाह ने सबब बतलाया कि देखो ये दुनिया सबब की दुनिया है, मैं जो भी काम करता हूँ सबब के जरिए से करता हूँ। ये मत कहो कि अल्लाह चाहे तो कुछ भी हो सकता है, नहीं, अल्लाह चाहे तो यकीनन कुछ भी हो सकता है, मगर ये दुनिया आलम असबाब है, आलम असबाब सबब के जरिए से तुम्हारी मदद होगी। हर चीज के लिए क्या लगता है? सबब। इससे पहले भी हमने बनो इसराइल के जिहाद करने के तालीम जब हुक्म आया तो बनो इसराइल ने क्या कहा? तुम और तुम्हारा खुदा मिलकर जाकर लड़ो, हम तो यही बैठे रहेंगे। उस वक्त दो लोगों ने जो उनके दरमियान मोमिन से क्या कहा था, अरे तुम एक बार उनके दरवाजे तक तो पहुंचो फिर देखो अल्लाह की मदद कैसे आएगी। ये था सबब कि इतना करना अल्लाह के लिए काफी हो जाता है कि अल्लाह ताला तुम्हारे लिए मदद उतारे। इसलिए हदीस में आता है, सही हदीस है, आप सल्लम कहते हैं कि जब बंदा अल्लाह की तरफ एक बालिश आता है तो अल्लाह ताला बंदे की तरफ एक हाथ आता है, जब बंदा अल्लाह की तरफ चलकर जाता है तो अल्लाह ताला बंदे की तरफ दौड़ कर आता है। ये क्या है? ये वही सबब है, ये वही इब्तदाई कोशिश है जो बंदे की तरफ से होती है, जिसकी वजह से अल्लाह ताला आने से मुराद वो तौफीक है। अल्लाह एक हाथ आता है मुराद उतनी ज्यादा और तौफीक दे देता है।
जब बंदा चलता है तो अल्लाह दौड़ कर आता है, मतलब उतनी और ज्यादा तौफीक देता है, मगर इब्तदाई कोशिश बंदे की तरफ से हो, ये सबब है, ये जरिया है, ये सबब है और जरिया है जिसके जरिए से अल्लाह ताला इंसानों की मदद करता है, इंसानों को मुसीबतों से निकालता है। ये दुनिया सबब की दुनिया, सबब के बगैर कुछ नहीं होता। बाज़ लोग कहते भी हैं कि अल्लाह की जात बड़ी कुदरत वाली है, वो चाहे तो जो चाहे करे, उसको सबब की भी जरूरत नहीं। बाद में इसे अल्फाज पर इस्तेमाल किए, सबब की भी उसको जरूरत नहीं है, दुनिया एतबार से ये मुनासिब नहीं है। हाँ, अगर ये मामला होता है बगैर सबब के, तो वो दो ही चीजें हो सकती है, एक या तो मौजूदा होगा या फिर करामत होगी। मौजूदा नबियों के साथ होगा और करामत वली के साथ होगी, और दोनों में सबसे बड़ा फर्क ये है कि मौजूदा होने वाला हो तो नबी को पहले मालूम हो जाता है, प्री इंटीमेशन होता है कैसा मामला होने वाला है, और वली के साथ कोई करामत होने वाली हो जो गैर मामूली खर्चे आदत खिलाफ खर्चे आदत हो तो वली को मालूम नहीं पड़ता, हो जाने के बाद मालूम होता है कि ऐसा हुआ है। इतना बड़ा फर्क है, ये दोनों गैर मामूली है, ये बिना सबब भी हो सकते हैं, मगर आम तौर पर अरफ आम में इसको कहते हैं कि अल्लाह ताला कोई भी काम करते तो सबब इस्तेमाल करता है। ये दुनिया सबब की दुनिया है और अल्लाह मुसब्बुल अजबाब है, असबाब का पैदा करने वाला है। इस नुक्ते को न समझने की वजह से बहुत सारे लोग अल्लाह की सिफत के ताल्लुक से, अल्लाह की मौरिफत के ताल्लुक से गुम राह हो गए, कहिए या राह गुम हो गए, जो राह थी उसको भी खो दिया। बाद लोग कहते हैं कि ऐसा हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की दीन की दावत देने के लिए हम निकले, मगर जंगल था और स्टोव में से रॉकेट भी खत्म हो गया, गैस तेल होता वो भी खत्म हो गया, हमने पानी डाला बिस्मिल्लाह बोला तो स्टोव चालू हो गया। हम कहते हैं कैसे हो सकता है, ये कोई मजाक वाली बात नहीं, ये अकीदे का विकार है, ये अकीदे का विकार है कि अल्लाह ताला कहता है कि दुनिया सबब की दुनिया है और मैं मुसब्बुल अजबाब हूँ। जिस तरह मुर्दे को जिंदा करना तो अल्लाह ताला गाय का जुबा करना उसमें भी बनी इसराइल का इख्तलाफ, और जुबा होने के बाद भी उसका छूना, क्या छूना भी जरूरी था अल्लाह के लिए? नहीं, क्यों करवाया अल्लाह ने? देखो ये सबब है, और स्टोव के चालू होने के लिए गैस ट्रेन का होना जरूरी है, पानी के डालने से अल्लाह ताला पानी को गैस में कन्वर्ट कर देगा। हाँ, ये हो सकता है, एक आध वली होगा उसको मालूम नहीं होगा, इस बात का इल्म नहीं होगा, अगर वो सुलग जाए तो इल्म आ जाएगा, अच्छा अच्छा पानी तो जल गया। ये तो कहते हैं पहले ही सब कुछ मालूम था, हमने भरा भी और उसको बिस्मिल्लाह बोल के चलाया तो वो चालू भी होगा। नहीं, ये अकीदे का बिगाड़, इंसान को ऐसे अकायद शिर्क की तरफ ले जाते हैं। इसीलिए तो बाज़ लोग ऐसे भी अहमाल करते हैं घरों में बैठकर या कब्रिस्तान में बैठकर कि 40 दिन अगर वो अमल कर ले तो कहते हैं कि वो हवा में उड़ना शुरू हो जाता है। ये बताइए क्यों हुआ? सबब चाहिए हवा में उड़ने के लिए, कुछ जरिया चाहिए हवा में उड़ने के लिए। अल्लाह ताला कुरान मजीद में जिन और इंस को दोनों को चैलेंज देते हुए सूरह रहमान में कहता है कि आए इंस और जिन, अगर तुम में कुदरत और ताकत हो, इनिस्ततह तुम अन तनफुदु मिन अक्दर समावाति वल अर्दि फनफुदु ला तनफुदुन इल्ला बिसुल्तान, अगर तुम में दम हो, अगर तुम में इस्ततात हो तो इस जमीन के किनारों से बाहर निकलकर बसना। इनिस्ततह तुम अन तनफुदु मिन अक्दर समावाति वल अर्दि, आसमान और जमीन के किनारों से बाहर निकलकर बतलाओ, ला तनफुदुन तुम जा ही नहीं सकते, इल्ला भी सुल्तान बगैर किसी मदद के, बगैर किसी पावर के। एक मुस्लिम साइंसदान औरत है, वो लफ्ज सुल्तान के ऊपर स्टडी करते हुए कहती है कि सुल्तान अरबी जुबान में उस चीज को कहती है जो नोकीली होती है, रॉकेट की तरफ इशारा। वो कहती है उनके इल्म के एतबार से कि इसमें रॉकेट की तरह इशारा है, क्योंकि आसमान और जमीन के किनारे निकल भागने के लिए हेलीकॉप्टर नहीं चलता, एरोप्लेन नहीं चलता, बल्कि रॉकेट चलती है, उसमें वैसी पावर भी हो, उतना स्पीड भी हो। तो अल्लाह ने यहाँ पर क्या बतलाया? जरिया और सबब चाहिए। लोगों के अकीदे के बिगाड़ की वजह से अल्लाह की मारिफत भी सही नहीं होती है, अल्लाह ताला के ताल्लुक से ऐसी बदअकीदगियां, ऐसे ख्यालात अल्लाह के तरफ से जमा हो जाते हैं कि मुसीबत में फंसने के बाद भी अल्लाह को सही ढंग से याद नहीं कर सकते। क्यों? किसी ऐसे चमत्कार की उम्मीद में होते हैं कि ऐसा कुछ हो जाए
बाद लोग कहते भी है ना, दुआएं भी करते हैं, अल्लाह हम सबको सही दुआ करने की तौफीक दे। बाद लोग दुआ करते हैं, अगर दुश्मन हमला भी कर रहा हो तो अगर अल्लाह से दुआ करेगा, अल्लाह इन दुश्मनों की तोपों में मिट्टी डाल दे तो अल्लाह डाल देगा, बोले ऐसा कैसा होगा। अल्लाह से दुआ करे कि दुश्मनों की तोपों में मिट्टी डाल दे तो अल्लाह डाल देगा, और तुम उसका मुकाबला भी नहीं करेंगे। ये तो बने इसराइल जो कहते थे कि तुम जाकर लड़ो, हम नहीं लड़ने वाले, और हम तैयार भी नहीं करने वाले। तैयारी करो, फिर अल्लाह से मदद मांगो कि अल्लाह दुश्मन की तादाद चाहे कितनी हो, हमारी कम तादाद इंशाअल्लाह उन पर गालिब आएगी। अल्लाह ताला कम टुकड़ी को बड़ी टुकड़ी पर गलबा दे सकता है, मगर जरिया सबब हो। हम ये नहीं कह रहे हैं कि अल्लाह ताला जरिए का मोहताज है, नऊज बिल्ला। अल्लाह ताला तो मुसब्बबुल असबाब है, असबाब का मालिक, असबाब का पैदा करने वाला है। अल्लाह मोहताज नहीं है, मगर इस दुनिया को अल्लाह ने सबब वाली दुनिया बनाया, असबाब वाली दुनिया बनाया। तो अल्लाह ताला कहता है फकुलना रिबूहा, देखिए अल्लाह ताला अपनी तरफ मंसूब करते हुए कहता है फकुलना, फिर हमने कहा उन्हें, अल्लाह का हुक्म है तभी तो, इस रिबूहा बिबाविया, कि उस गोश्त के टुकड़े को उस मकबूल पर मारने की वजह वो जिंदा हो गया। वरना अगर कोई आम इंसान उठकर मारता तो शायद वो जिंदा नहीं होता, या वक्त के नबी मूसा अलैहिस्सलाम खुद अगर अपनी मर्जी से मारते तब भी वो जिंदा नहीं होता। अल्लाह का हुक्म शामिल था उसमें, इसलिए वो जिंदा हुआ। कज़ालिक युहिल्लाहुल मौता, इस तरह अल्लाह ताला मुर्दों को जिंदा करता है। वह युरीकुम आयातिही लअल्लकुम तअक़िलून, हम इस तरह तुम्हें दलाइल, हमारी निशानियां, हमारी अलामतें दिखलाते रहते हैं, ताकि तुम अकल हासिल करो। देखिए ये आयत भी, वयुरीकुम आयातिही, हम तुम्हें हमारे दलाइल, हमारी आयतें, हमारे निशाने दिखलाते रहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि एवरी टाइम हिस्ट्री रिपीटेड, हिस्ट्री हमेशा रिपीट होती रहती है, ताकि इंसान नसीहत हासिल करे। अल्लाह ताला भी आयतों को बार बार क्यों दोहराता है, हो सकता पहली बार समझ में ना आया हो, दूसरी बार समझ में आ जाए, दूसरी बार समझ में आया हो, तीसरी बार समझ में आ जाएगा। इस तरह इस दुनिया की हिस्ट्री भी रिपीट होती रहती है, ताकि इंसान नसीहत हासिल करे कि माजी में क्या हुआ था और अब क्या हाल है, और अंदाजा कर ले कि मुस्तकबिल में क्या हाल हो सकता है। अगर इससे अगर कोई कौम सो रही हो, इस नुक्ते से, इस उसूल से अगर कोई कौम मदहोश हो, तो यकीनन वो मुस्तकबिल में कभी किसी जालिम बादशाह से बच नहीं सकती, और नहीं खुद की बदअहमानियों की बुनियाद पर जो हलाक होने वाली है उससे भी बच नहीं सकती। वही कौम जो माजी को देखती है, हाल पर गौर करती है और मुस्तकबिल का अंदाजा करती है, वो अपने रब के आगे रोती और गिड़गिड़ाती भी है, उसको मालूम है कि क्या हुआ है हमारे साथ, क्या हो रहा है और क्या हो सकता है। वो अपने रब के आगे रोती भी है, अपनी बदअमालियों का जिक्र भी करती है, अल्लाह ताला उसके बदअमालियों को, उसके गुनाहों को, गलतियों को माफ भी करता है, और आने वाली जिंदगी के लिए सुकून भी मुहैया करता है। وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ, हम इस तरह तुम्हें हमारी आयतें और निशानियां दिखलाते रहते हैं। अल्लाह तबारक तआला ने इस वाक्य को जहां पर मुर्दों के जिंदा करने का जिक्र किया है, कुरान मजीद में बेशुमार जगह पर अल्लाह ने मुर्दों को जिंदा करने के ताल्लुक से बयान किया, और ये कहा कि इस तरह हम कयामत के दिन मुर्दों को जिंदा करते हैं। क्योंकि हमेशा से जो भी मादियत परस्त वाला हो, दुनिया परस्त हो, मटेरियलिस्टिक जिसकी जहनीयत हो, वो आदमी का, वो इस इंसान का हमेशा अकीदा होता है कि ये दुनिया स्पॉन्टेनियसली बन चुकी है, अचानक पैदा हुई है और अचानक ये ऐसे खत्म हो जाएगी, इसके बाद कोई दुनिया नहीं है, इसके बाद कोई आलम आखिरत नहीं है, इसके बाद कोई हिसाब किताब नहीं है। अल्लाह ने इस अकीदे की बीस कनी के लिए, इस अकीदे को तोड़ने के लिए कुरान में बार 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 इस बात का जिक्र किया कि देखो मैं तुम्हें दोबारा जिंदा करूंगा। यहां तक एक जगह अल्लाह ताला कहता है कि वो अल्लाह जो तुम्हें पहली बार पैदा कर सकता है, पहली बार जिंदगी दे सकता है, क्या वो दोबारा जिंदगी नहीं दे सकता। की दलील दी अल्लाह ने, बिलखुसूस उन साइंसदानों के लिए, उन मैकेनिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स के मास्टर्स के लिए जो किसी चीज को एक बार बना ले और उसके ताल्लुक से ये कहे कि अभी दोबारा नहीं बना सकता, तो हंसेगा, कहेगा अब मैं एक बार बना सकता तो मेरे लिए दोबारा बना और ज्यादा आसान है। तो अल्लाह ताला कहता है जब मैं तुम्हें एक बार पैदा कर सकता हूँ तो क्या दोबारा पैदा नहीं कर सकता, मेरे लिए और भी आसान हो जाएगा, तुम्हारी लॉजिक, तुम्हारी मंतिक के हिसाब से। अल्लाह ताला ने सिर्फ सूरह बकरा में, सिर्फ सूरह बकरा में पांच जगह पर अल्लाह ने मुर्दों को
दोबारा जिंदा करने का अल्लाह ने तज़किरा किया। पहली तो वो जगह है जो सूरह बकरा की आयत नंबर 56 के अंदर, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। दूसरी यही वाक्य है, गाय के ज़बह करने के बाद उसके टुकड़े से मक्तूल का जिंदा किया जाना। तीसरा दूसरे पारे की आयत नंबर 243, उसमें भी मुर्दे का जी उठने के तालुक से तस्किरा किया। उसके बाद आखिरी के जो दो है, चौथा और पांचवा, ये उज़ैर अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दो वाक्य जो लगातार पे दर पे आए हैं कि उज़ैर अलैहिस्सलाम एक बस्ती से गुजरे, उजड़ी हुई थी, अल्लाह पूछा कि अल्लाह तो इसको कैसे दोबारा जिंदा करेगा, उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने 100 साल के लिए मौत दे दी, फिर दोबारा जिंदा किया, उसको भी अल्लाह ने मुर्दों को दोबारा जिंदा करने की दलील बनाया। इसी तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कहा गया कि चार परिंदे पालो, मानुष कर लो और उन्हें जुबा करो, उनके टुकड़े करके चार अलग अलग पहाड़ों पर रख दो और जो नाम तुम्हें रखे थे उन नामों से आवाज दो, दोबारा जिंदा होकर आ जाएंगे। ये दलील थी कि हम दोबारा मुर्दों को जिंदा करेंगे। इस तरह सिर्फ एक ही सूरत में अल्लाह ने 5 जगह पर मुर्दों को दोबारा जिंदा करने के ताल्लुक से दलीलें अल्लाह ने पेश की है, इसलिए ताकि इस किताब के पढ़ने वाले बिलखुसूस इस बात का यकीन कर ले कि हमें मरने के बाद जरूर दोबारा जिंदा होना है और रब के आगे खड़े होना है और उसके एक एक सवाल का जवाब देना है। जब तक कि उसके सवाल का जवाब न दे, हम अपनी जगह से कदम भी नहीं उठा सकते। और आम तौर पर जो भी इस दुनिया में जीने वाला इंसान है उसके आगे ये दलाई, ये आयतें जो अल्लाह ने बयान किए, इसके जरिए से वो गौर करे कि वो रब जो हमें पहली बार जिंदगी दे सकता है वो दोबारा भी जिंदगी दे सकता है। आखिरत को उसका यकीन बढ़ता जाए और अल्लाह की मौरिफत उसको आ जाए। अल्लाह ताला दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हमें कुरान को समझने, इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाकुरु दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।